नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश प्रयागराज से बीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया था, आप लोग मेरी वीडियो को पसंद कर रहे हैं। आज की वीडियो में बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2019 के बारे में कि कब इसका टायर 2 यानी पेपर 2 का रिजल्ट आएगा, कब सीएचएसएल 2019 की टाइपिंग होगी और कब इसका वेरिफिकेशन होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, और कब इसका फाइनल रिजल्ट आएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। एसएससी, बैंक, रेलवे कंपटीशन की जो भी तैयारी करते हैं, मैं अपने चैनल पर हर वो अपडेट देता हूं जो आपके एग्जाम से रिलेटेड है। कोई भी पेपर होता है उस पेपर का एनालिसिस देता हूं, मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करता हूं। फिलहाल में मैं अपने बारे में बता दूं, करंट में मेरा अभी एसएससी एमटीएस 2019 के फाइनल रिजल्ट में मेरा नाम आया है। मैं यूपी से सिलेक्ट हुआ हूं और मेरी रैंक ऑल इंडिया 3000 थी। फिलहाल में मैं सीजीएल 2019 का वेट कर रहा हूँ फाइनल रिजल्ट का, मैं उसमें भी एलिजिबल हूँ। सीएचएसएल 2019 में भी उसका भी रिजल्ट का वेट कर रहा हूँ। सीजीएल 2018 के रिजल्ट का वेट कर रहा हूँ और फिर साथ ही साथ सिलेक्शन पोस्ट फेज 7 का वेट कर रहा हूँ। एसएससी सीपीओ एसआई के रिजल्ट के लिए वेट कर रहा हूँ। तो काफ़ी चीज़ों में मैं एलिजिबल हूँ, काफ़ी जो एसएससी का फॉर्मेट है उस हिसाब से तैयारी करता हूँ। तो बात करेंगे सबसे पहले एसएससी सीएचएसएल 2019 का टायर 2 का रिजल्ट कब आ सकता है। देखिए 14 फरवरी 2021 को इसका पेपर 2 हो चुका था, तो इसके रिजल्ट की संभावना जो है वो मार्च में तो बिल्कुल भी नहीं है। लगभग 15 अप्रैल तक इसका पेपर 2 का रिजल्ट आने की संभावना है एसएससी सीएचएसएल 2019 की, क्योंकि आपको पता है सीएचएसएल 2018 के टाइपिंग टेस्ट का अभी तक रिजल्ट आया ही नहीं है। तो पहले सीएचएसएल 18 का पेरा पूरा होगा, उसके बाद 19 के बारे में आगे से चीजें होंगी। जब इसका रिजल्ट आएगा तो मैं अपने चैनल पर जरूर शेयर करूंगा। इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी लेनी हो अगर तो मेरे चैनल को जरूर जुड़े रहें। मैं हर चीज बताता रहता हूं, हर तरीके से, कब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, कब क्या होना है। चैनल से जुड़े रहें। आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।